बना पहला लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस आज बेंगलुरु में इंडियन एयरफोर्स में शामिल हो गया है। इससे पहले शुभ मुहूर्त में तेजस की पूजा की गई। सिर्फ 2 प्लेन के साथ एयरफोर्स ने अपने बेड़े में इसे शामिल किया है। तेजस की पहली स्क्वाड्रन का नाम फ्लाइंग डैगर्स 45 होगा। तेजस का निर्माण हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किया है और एयर चीफ मार्शल अरूप राहा ने बीते 17 मई को 30 मिनट तक तेजस का ट्रेनर वर्जन उड़ाया था। तो स्वदेशी लाइट कॉम्बैट लड़ाकू विमान है तेजस, जो आज भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल कर लिया गया है। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तेजस शामिल हो गया है। उससे पहले पूजा अर्चना भी बाकायदा तरीके से की गई है, जिसके बाद इसे एयरफोर्स के बेड़े में शामिल कर लिया गया है। बेंगलुरु में इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में इसे शामिल किया गया है। इससे पहले शुभ मुहूर्त में तेजस की पूजा की गई। दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं, सिर्फ 2 प्लेन के साथ ही एयरफोर्स में इसे शामिल किया गया है। तेजस की जो पहली स्क्वाड्रन है उसका नाम फ्लाइंग डैगर्स 45 होगा। तेजस का जो निर्माण है, अगर उसकी बात करें तो वह हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने ही किया है और एयर चीफ मार्शल अरूप राहा बीते 17 मई को 30 मिनट तक तेजस का ट्रेनर वर्जन भी उड़ा चुके हैं। और इसके बारे में कुछ और जो जानकारियां हैं तेजस के बारे में, वो आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाने की कोशिश करेंगे। क्या क्या खासियत है। देश में बना पहला लड़ाकू विमान जो है वो तेजस है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसको तैयार किया है। IF बेड़े में 2 तेजस के जो विमान है वो शामिल हो चुके हैं। तेजस की पहली स्क्वाड्रन का नाम फ्लाइंग डैगर्स 45 होगा। ये पहला नाम होगा। मार्च 2017 तक 6 और विमान भी इसके बाद शामिल होंगे। तेजस ने पहली उड़ान जो है वो 4 जनवरी 2001 को भरी थी और इलाके में शक्ति संतुलन बिगड़ने की दलील दी गई थी और अब तक 3184 उड़ान जो है तेजस भर चुका है। 50,000 फीट तक ये जो तेजस है वो उड़ान भर सकता है और इसके विंग्स की चौड़ाई 8.20 मीटर है और इसकी लंबाई की अगर बात करें तो वो 13.20 मीटर है। ये वो सारी बातें हैं तेजस की मुख्य चीजें जो हम आपको बता रहे हैं। ऊंचाई की अगर बात करें तो 4.40 मीटर तेजस की ऊंचाई है और इसका वजन 6560 किलोग्राम है। विमान का ढांचा जो है वो कार्बन फाइबर से बना है, काफी हल्का होता है और उसी फाइबर का इस्तेमाल किया गया है। आधुनिक फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम की वजह से कलाबाजी में भी खासा माहिर है तेजस। क्षमता के मामले में फ्रांस के मिराज 2000 की तरह इसकी तुलना भी उससे की जाती है। आधुनिक लेजर डेजिग्नेटर और टारगेटिंग पॉड्स से लैस होगा ये विमान। 17 मई 2016 को एयर चीफ मार्शल अरूप राहा ने ट्रेनर वर्जन को उड़ाया था और आज इसे एयरफोर्स बेड़े में शामिल कर लिया गया है। अब